पानी देखो पानी चास की पे ना एक भी बंदा पानी ले खड़े उनके पास रह जाएंगे आप पता नहीं ले खड़े लेकिन कोई हमसाया चले खड़े। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करना सारे बिरा ठीक हो। तो दोस्तों सुने मेरा यूट्यूब चैनल अरशद रमज़ान ऑफिशियल ता शानदार व्लॉग करना शुरू। दोस्तों डिग्गी स्टार्ट थी नहीं पता नहीं क्या मसला पिया पे तकरीबन मोबाइल विच क्या नहीं हूँ तो बाद भी एक मसला पिया पे वो भी तो लिखे हूँ देखो तुम्हारे सामने जवान अपना मोबाइल सटिएट है तो तो बाद हूँ स्टार्ट करने वाल चेक करने क्या मसला पिया पे। लेकिन दोस्तों ही टाइम डिग्गी पहले स्टार्ट की थी लेकिन नहीं थी एल पंप ये मोबाइल चाहिए करना खड़ा मोबाइल ही कुछ आवाज़ से लेकिन तुम्हारे सामने तले मोबाइल क्रिया पे हूँ तो बाद इंजन मतलब मोबाइल सटिया से हूँ वाला ही कुछ दोबारा स्टार्ट करने पे से देखो जवान अपना हाथी चाहिए खड़े ये वाल होने को जवान गिड़े पे देखो अगर स्टार्ट थी वेंदी तो ठीक है तो देखो पर मोबाइल का डब्बा भी नजर था पे तो हूँ तुम्हारे सामने जवान अपना स्टार्ट करना पे घर में कहना हका ले देखो बस थोड़ी बहुत ही बच गए स्टार्ट थी भी देखो थोड़ा धुआं मरने भी है तो देखो वाला जवान कोशिश करना पे देखो तुम्हारे सामने डिग्गी अपनी स्टार्ट थी के पानी देखो पानी चास की पे ना एक भी बंदा पानी ले खड़े उनके पास रह जाएंगे आप पता नहीं ले खड़े लेकिन कोई हमसाया चले खड़े तो देख लो ये अपना मिस्त्री बैठे जेड़ा इन डिग्गी को सेट किते मुंह पर के बैठे मत शर्म आंदी जान को वीडियो जा मारते। तो दोस्तों ये है सारा छोटा सा मसला क्योंकि डिग्गी स्टार्ट थी ना है तो मोबाइल मतलब एल पंप चेक करना पिया ही वजह संगे जेड़ा ना डिग्गी ना स्टार्ट थी तो हम देख लो तुम्हारे सामने डिग्गी अपनी स्टार्ट थी तो उम्मीद करना सारी वीडियो तो पसंद है। मिल दूँ एक नई वीडियो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।